बहन बिंदिया, मेरा घर टूट गया है। बच्चे बहुत परेशान हैं। क्या तुम कुछ घास या पत्ते दे सकती हो? रानो, मैं तो खुद रोज मेहनत करके अपना घर ठीक करती हूँ। अगर तुझे घर बनाना नहीं आता तो ये मेरी गलती नहीं। बस थोड़ा सा दे दो, मैं ताउम्र तुम्हारी आभारी रहूंगी। नहीं, हर बार रोकर दूसरों से मदद मांगना बंद करो। खुद कुछ करना सीखो। ये सुनकर रानो का दिल टूट गया।